दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि थार 4x4 होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है, लेकिन दोस्तों आप लोगों ने पुरानी वीडियो में भर भर के कमेंट किया है कि थार का मुकाबला बड़े ट्रैक्टर्स कराइए। इसीलिए दोस्तों आज हम मुकाबला कराने वाले हैं मैसी 95 और थार के बीच में। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, थार 4x4 में होगी और ट्रैक्टर 4x2 में होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख ही रहे हैं, थार और ट्रैक्टर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन अंत में थार जीत गई। लेकिन दोस्तों ताज्जुब की बात यह है कि ट्रैक्टर 60 HP होने के बावजूद भी नहीं जीत पाया। अगर आप भी थार लवर तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।